अरे मिश्रा जी के लड़के के बारे में सुना तूने? जिनका लड़का दिल वाले कच्चे पहनता है, क्यों क्या हुआ? सुना है 98% है, तब से मिश्रा है तितली बनी घूम रही है चारों तरफ। पर वो तो एक नंबर का घोचू था, कैसे पास हुआ? अरे कुछ नहीं, चीटिंग की है, अंडरवर्ल्ड में चिट छिपा के ले जाता था। अंडरवर्ल्ड में? अंडरवर्ल्ड में कब से पहचान हो गई इसकी? अंडरवियर तो नहीं कहना चाह रही तू? हाँ वही पोटैटो पटाटो, ये कई बात है। बढ़िया है 98। अरे बहन, मैंने तो उसको रोज देखा है टपरी पे सिगरेट पीते हुए। अरे सिगरेट नहीं पीता है वो, सफेद कागज में गांजा लपेट के पीता है, एक नंबर का चर्सी है वो। अच्छा, मिश्रा जी के घर पे तो 24 घंटे कीर्तन होता रहता है, तो कहाँ से पढ़ लिया उसने कुछ? अरे मुझे तो पहले से ही शक था, सब कीर्तन का कमाल है, उसके बस में ना था कि वो 98% पा जाए, वो भी बोर्ड के एग्जाम में। अरे चुप हो जाए बहन, कैमरे में रिकॉर्ड कर रहा है ये। जाके मिश्रा जी को दिखा दिया तो लेने के देने पड़ जाएंगे, मंत्र फूक देगा वो आदमी, सींग निकल जाएंगे तो बिरादरी में बहुत नाम खराब हो जाएगा। चुप चुप चुप, बिल्ली बन जाते हैं, आजा बिल्ली बन जाते हैं।